दोस्तों, सर्दी जुकाम होने की वजह से तरह तरह की आपको गले में और यहाँ पे बहुत तरह की समस्याएं होने लग जाती। ऐसी समस्या में आपको क्या क्या इलाज लेना चाहिए, जनरली कफ सिरप होती है, कफ सिरप कौन सी होती है, ग्रिलिंगटस कफ सिरप होती है, ग्रिलिंगटस कफ सिरप के भी अलग अलग तरीके की आती है, ग्रिलिंगटस एलएस, ग्रिलिंगटस बीएम, ग्रिलिंगटस एल, इन सभी के बारे में अलग अलग दवाइयां होती है। पूरी जानकारी ले, पूरी जानकारी लेके कौन सी दवाई इनमें से आपको यूज करनी है, आपके सिम्टम्स के बेसिस पे जनरली दी जाती है। पूरा वीडियो देखे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। पूरी जानकारी लेके हेल्दी रहे, स्वस्थ रहे।